हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बैक टू अवर चैनल प्ले आवर। आप सबको हमारे इस चैनल में बहुत बहुत खुशामदीद। आज हम आपके लिए जो गेम लेकर आए हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है। बहुत ही अच्छे उसके ग्राफिक्स हैं, हैंडलिंग बहुत अच्छी है उस गेम की, कार्स बहुत अच्छी हैं। मुझे तो पर्सनली इसकी जो है वो ग्राफिक्स बहुत ही अच्छे लगे हैं। इस गेम के बहुत ही अच्छे ग्राफिक्स लगे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे बहुत गुजारिश है कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स में, कमेंट सेक्शन में अपने रिव्यूज़ ज़रूर दीजिएगा। आगे चलते हैं, वीडियो देखते हैं। अच्छा, गेम स्टार्ट होने के बाद आपके पास एक ऐसा डैशबोर्ड स्टाइल बनकर आता है जिसमें आप कैंपेन लिखा हुआ है, मल्टीप्लेयर लिखा हुआ है, गैराज लिखा हुआ है। पहले हम गैराज में जाके गाड़ियां चेक करते हैं। ये गाड़ी मैंने परचेज करी हुई है। मैं क्योंकि अभी गेम प्ले करके देख रहा था तो मैंने 2-3 लेवल इसके प्ले किए हैं। काफ़ी अच्छा गेम है ये। इसके बाद मैं इस गेम का आपको रिव्यू दे रहा हूँ। एक ये गाड़ी मैंने परचेज की थी। बाकी अब आगे हम जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे गाड़ियाँ हम परचेज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मैंने वो 2 गाड़ियाँ परचेज़ की हैं। गाड़ियाँ भी बहुत अच्छी हैं इसमें। आप लोग आगे इस गेम इसकी वीडियो की रिव्यू जब देखेंगे ना आप लोग खुद बताइएगा अपने रिव्यूज़ के गेम के ग्राफिक्स आप लोगों को कैसे लगे, प्ले करने में गेम आप लोगों को कैसा लगा। बहुत अच्छी गाड़ियाँ दी हुई हैं, बिल्कुल रियल। चलिए हम लोग गेम की तरफ चलते हैं। गेम प्ले करके बताते हैं थोड़ा सा आपको। सबसे पहले हम इस रेस पे जाएंगे। चलिए गेम स्टार्ट हो गया है हमारा। ग्राफिक्स बहुत अच्छे हैं इस गेम के, हैंडलिंग भी बहुत अच्छी है इस गेम की। और हम लोग ये गेम तो हार गए। लेकिन गेम बहुत अच्छा है ये। गेम खेलने में प्ले करिए आप लोग सब, और ज़रूर हमें रिव्यूज़ दीजिए ताकि आप लोगों के रिव्यूज़ से हमें पता चले कि आप लोगों को गेम कैसा लगा और वीडियोस हमारी कैसी लगती हैं आप लोगों को। और अगर इन वीडियोस के अंदर कुछ और हमने ऐड करना चाहिए, कुछ चेंजिंग हमें लानी चाहिए, तो वो भी हमें ज़रूर बताइए ताकि हम अपनी वीडियोस और अच्छी बना सकें। जब तक के लिए आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को हमारी लाइक करिए, शेयर करिए। तब तक के लिए प्ले आवर की तरफ से आप सबको अल्लाह हाफिज़।